आइयो ये देखें नई टेक्नोलॉजी का मिसाइल जिसे हम लोगों ने बहुत ही एडवांस तरीके से बनाया है। 2 बार ये मिसाइल फेल हो चुकी है, तीसरी बार देखिए जबरदस्त उड़ान करने वाली। दिल थाम के देखें, दिल थाम के देखें, दिल थाम के देखें। तो मेरा फर्स्ट मिसाइल तो बहुत ज़बरदस्त उड़ी और सेकंड मिसाइल देखिए बिल्कुल ट्रक पे एक्टिव है उड़ने के लिए। तो आप वीडियोस में बने रहें। ये देखिए बिल्कुल स्मूथ टेकअप किया है। गाइस अगर हमारी वीडियोस अच्छी लगती है तो मेरे वीडियोस को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और ऐसी वीडियोस